हाय दोस्तों, आज हम लोग एक नया वीडियो लिखा गया हीरो होंडा स्प्लेंडर NXG, ठीक है ना। फुल सर्विस में दिया और इसमें बहुत सारा प्रॉब्लम है दोस्तों। आगे बोला टायर फिटिंग होगा, मडगार्ड फिटिंग होगा, हेडलाइट फिटिंग होगा, टेल पैनल होगा। और इधर वायरिंग में बहुत प्रॉब्लम है। 2-4 दिन बाद क्या होता है, वायरिंग कट जाता है, फिर कहीं पे शॉर्ट होता है, शायद फ्यूज कट जाता है, बहुत सारा प्रॉब्लम होता है। तो इसमें बहुत सारा पार्ट्स लगेगा दोस्त। टायर लगेगा, आगे बोला मडगार्ड, बैकलाइट, शीशा, टेल पैनल, ठीक है ना। फिर दोस्तों इंजन में साउंड आता है, बहुत कट कट करता है। टाइमिंग चेन बदलेंगे इसका, इसे वायरिंग रखा हुआ है। तो दोस्तों हाईवे में गाड़ी बहुत चल रहा है, इसलिए साउंड में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। और दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कई चैनल में बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा, ठीक है ना। चाहे रिपर छोटा हो चाहे बड़ा हो। तो इधर का हम लोग चेन थोड़ा बड़ा हो गया, चेन इस पॉकेट सही है तो चेन थोड़ा सा काटेंगे, छोटा करना पड़ेगा। चेन इसको बिल्कुल सही है, तो हम लोग लगाएंगे इसका वायरिंग, ठीक है ना। वायरिंग लगाएंगे पहले गाड़ी को लेते अंदर, फिर वॉश करना पड़ेगा तेल उल मार के अच्छा से, ठीक है ना। वॉश करने के बाद जब वायरिंग लगाएंगे, टाइम मिलेगा तो वीडियो बना पाएंगे। टाइमिंग चेन लगाएंगे तो वीडियो, सिर्फ टाइमिंग चेन बदलना है। साउंड बहुत ख़राब है, तो दोस्तों खुलने का बाद ही मालूम होगा कौन चीज़ ख़राब है। तो प्रोडक्ट्स हम लोग वॉश करते हैं, वॉश में लगा दिए दोस्तों।